दोस्तों आज हम बात करेंगे कोका कोला का फ्रिज कैसे मिलना। इस तरह से काफ़ी अलग अलग वैरायटी अलग अलग चीज़ें आपको देखने को मिल रही है। ज़्यादा माल कोका कोला का परचेज करोगे तो इस हिसाब से आपको फ्रिज मिलने की चांस रहती है। तो इस तरह से देख सकते हो। कोका कोला की बात की जाए तो कोका कोला के पास हमारे पास कोल्ड ड्रिंक देख सकते हो, जैसे स्प्राइट, थम्सअप, फैंटा, मैंगो और माउंटेन ड्यू, रील गोवा, मतलब और काफ़ी अलग अलग वैरायटी की कोल्ड ड्रिंक हमारे पास अवेलेबल है। इस तरह से आप बिजनेस करके अच्छी खासी इनकम कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले आपको अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। इस तरह से देख सकते हो ज़्यादा माल परचेज करोगे, सिर्फ कोका कोला का माल ही कंपनी कहती है। अगर कोका कोला का आपको फ्रिज मिल गया तो कोका कोला का माल ही अंदर रख सकते हो। इस तरह से काफ़ी अलग वैरायटी अलग चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। द बेस्ट न्यू प्रोडक्ट कोका कोला फ्रिज। आप जहाँ से माल परचेज करो उनको बोलो भाई साहब हमारे को जितना माल निकल रहा है अभी इतना फ्रिज दीजिए, तो इस हिसाब से ये फ्रिज देने की संभावना करते हैं और वह देते हैं। कंटिन्यू माल आप कोका कोला से ही रखें ताकि आपको कोई दूसरी प्रॉब्लम ना आए। इस तरह से देख सकते हो, बहुत ही शानदार बढ़िया प्रोडक्ट है। और ये फ्रिज इसकी बात की जाए तो आपको बता दें 550 ml है। इस तरह से काफ़ी अलग वैरायटी अलग चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर हमारे पास है मॉन्स्टर, रेड बुल और अलग वैरायटी देख सकते हो, जैसे रेड बुल हो गई, स्टिंग हो गई रेड वाली, ये गोल्ड स्टिंग है। और उसके बाद बात करते हैं एफ़ी फिज है, एफ़ी कोल्ड ड्रिंक है, ये कोका कोला का माल। ये आपको बता दें स्प्राइट, थम्सअप, फैंटा, ये तीनों है जो कोका कोला का माल है। इस तरह से आप बिजनेस करके अच्छी खासी इनकम कर सकते हो। द बेस्ट न्यू प्रोडक्ट आइटम के बारे में जानकारी, नया बिजनेस के बारे में जानकारी, इस तरह से काफ़ी अलग वैरायटी आप चीज़ें देख सकते हो। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। ये कोका कोला का फ्रिज, इसके बारे में बात की जाए उतनी कम है, देख सकते हो। इस तरह से आप बहुत ही शानदार बढ़िया प्रोडक्ट बिजनेस कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें।